जो अपने कल बच्चे निकले थे उनको माशाल्लाह से फीड करवा रहे हैं, फ़र्स्ट टाइम फीड करवा रहे हैं इनको। तो ये फ़ीमेल बड़ी अच्छी है, खुद से आराम से लेटी है, नहीं तो इस फीमेल को पकड़ पकड़ के दूध पिलाना पड़ता था बड़ी ज़बरदस्ती। पर ये वाली फ़ीमेल बड़ी अच्छी है, ये देखें माशाल्लाह से। और एक बच्चा इनका बीमार है, उसे नीचे रखा हुआ है, तो मेरे ख्याल से इसने पी लिया है, अब ये रेस्ट कर रहा है। और माशाल्लाह से एक्टिव बच्चा है, तो उसके चोट लगी हुई थी, पर ये दोनों ठीक हैं, इनको प्रॉपरली अच्छे तरीके से देख लेते हैं। तो अब इनको अंदर रख देंगे केज के। और अपने कबूतरों को दाना शाना दे दिया है, तो फैंसियों को भी साथ ही दाना डाल दिया और उड़ने वालों को भी साथ ही डाल दिया। तो अब ये दाना शाना खिला के, और फर्स्ट टाइम हमारा सेंटी का बच्चा भाई आया, ये देख लें माशाल्लाह से बहुत प्यारा बच्चा है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल का आइकन दबा दें, ताकि आप मज़े मज़े की शॉर्ट्स व्लॉग देखते रहें।